रुको, तुम्हारी असफलता का कारण आलस नहीं बल्कि हर आवाज को सुनना है। हर रोज 50 नई सलाह, 10 कोर्स और 20 नए गुरु। तुम्हारे दिमाग में शोर है, जहाँ शोर होता है वहाँ काम नहीं होता। ये सब तुम्हारी ऊर्जा खा रहे हैं। ये तुम्हारा लेगेसी नॉइस है, तुम्हें इसे बंद करना होगा। कोड बहुत आसान है, अभी तुरंत उस एक अकाउंट को अनफॉलो करो जो तुम्हें सबसे ज्यादा तुलना करवाता है। यही तुम्हारी पहली म्यूट कमांड है। पीसीए सिस्टम तुम्हें बाकी 2 चैनल म्यूट करने का कोड देता है जो तुम्हारी 80% भटकन खत्म कर देगा। सीक्रेट म्यूट कोड के लिए अभी मेरे टेलीग्राम चैनल पर आओ।